हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट के बारे में। ये टैबलेट को हम किस किस प्रॉब्लम में यूज़ कर सकते हैं, क्या इसका प्राइस है, क्या इसका डोज है और क्या इसका साइड इफेक्ट है। इन सभी के बारे में बात करनी है हम इस वीडियो में। शुरू करने से पहले अगर चैनल पर आप नए हैं तो हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, ये है चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट जो सिप्ला कंपनी की है, जो एक स्टीम में 10 टैबलेट होती है और इसका प्राइस है 40 रुपीज़ के करीब। ये किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको बहुत आसानी से मिल जाएगा। या तो पूरा स्टिप ले लीजिए आप, या एक टैबलेट ले लीजिए, वो 4 रुपीज़ का पड़ेगा आपको। अब चलिए इसके इंग्रेडिएंट के बारे में बात करते हैं। इसमें है सिट्राजिन, प्रेनोपाइन, पैरासीटामोल, हाइड्रोक्लोराइड, सब इसमें इंग्रेडिएंट है। अब हम बात करते हैं इसे किस किस प्रॉब्लम में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। इस टैबलेट को हम एलर्जी में यूज़ कर सकते हैं, मतलब बहती नाक, आंखों से पानी आना, बार बार छींके आना और धूल मिट्टी से छींके आने के बाद नज़ला हो जाना उसमें, और बुखार, थकान, दर्द, नाक बंद, और जहाँ भी दर्द हो, पूरा बॉडी में दर्द, सर में दर्द हो, सब में इसको यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं आप चेस्ट एंड कोल्ड के 2 कलर है, एक ब्राउन और एक वाइट। वाइट वाले पैकिंग ओल्ड है और ब्राउन वाले न्यू है। इस टैबलेट को आप एडल्ट को 1 और चाइल्ड को आधी टैबलेट डॉक्टर के सजेस्ट लेके दे सकते हैं। दिन में 2 बार यूज़ कर सकते हैं इस टैबलेट को। और हाँ, ये ध्यान रखें कि खाना खाने के बाद ही इस टैबलेट का यूज़ करें। कोई भी टैबलेट हो, आप खाना खाने से पहले नहीं यूज़ कर सकते, बस गैस के टैबलेट या कैप्सूल छोड़कर। आप इन बातों का ध्यान रखें। दोस्तों, ट्रैवल इमरजेंसी के लिए बेस्ट टैबलेट है। जैसे कि आप सफ़र में जा रहे हो, नज़ला, खांसी और ये सब हो गया, तो इसमें यूज़ कर सकते हैं आप इस टैबलेट को। अगर होगा आपके पास तो कर लीजिए और फिर जाके आप डॉक्टर से दिखा सकते हैं। इस टैबलेट का रिजल्ट अच्छा है, आराम मिल जाएगा आपको। चलिए दोस्तों, अब हम बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट के बारे में। इसके साइड इफेक्ट उल्टी, ड्राई माउथ, थकान वगैरह हो सकती है। अगर ऐसा हो तो डॉक्टर ज़रूर कॉन्टेक्ट करें। दोस्तों, ये थी आज की हमारी वीडियो चेस्ट एंड कोल्ड टैबलेट के बारे में। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।